bring you an opportunity to showcase your talents to the world. Welcoming everybody from the different parts of world. Singing, poem recitation and classical dance. So, what are you waiting for? Be a part of India's Digital Walk of Fame Season 1. Registrations open now. Visit www.opiniontimes.in. Call 80174-02539, 98300-85079, 98361-09391. নমস্কার, শুভ সন্ধ্যা সবাইকে। আপনারা দেখছেন ওপিনিয়ন টাইমসে একটা অদ্ভুত অনুষ্ঠান নিয়ে আমরা আপনাদের সঙ্গে রয়েছি, যেখানে দিলীপ মিউজিক সার্কেল মুম্বাই এবং ওপিনিয়ন টাইমসের যৌথ উদ্যোগে ইন্ডিয়াস ফার্স্ট ডিজিটাল ওয়াক অফ ফেম সিজন 1 চলছে। আমাদের সঙ্গে আজকে আছেন যিনি একজন বিখ্যাত ব্যক্তিত্ব, হি হিমসেলফ ইজ এ লিজেন্ড, the great musician and composer Dilip Dattaji from Mumbai, and he is an institution. Dattaji, aapko namaskar, and hamara ek saath aaj ye jo hum bita rahe time sabke liye bahut badhiya hai. Aapko swagat, aapka hi venture hai, hum sabka hi venture hai. Aapko swagat and namaskar. I am Dr. Rakhi Roy on this program. Thank you. बहुत बहुत नमस्कार ओपिनियन टाइम्स को भी और राखी आपको भी और सारे दर्शकों को भी मेरा नमस्कार। থ্যাংক ইউ দত্তা জি। আপনারা যারা দেখছেন অনুষ্ঠানটি তাদের জন্য বলি, আপনারা জানেন যে আমাদের দিলীপ মিউজিক সার্কেল মুম্বাই এবং ওপিনিয়ন টাইমস এর যৌথ উদ্যোগে ইন্ডিয়াস ফার্স্ট ডিজিটাল ওয়াক অফ ফেম সিজন 1 এর অনুষ্ঠান চলছে। হাম লোক বহুত খুশ নসিব হ্যায় আজ খোদ দিলীপ দত্তা জি মুম্বাই সে হামারে সাথ হ্যায়, ও সবকে সাথ বাতচিত করেঙ্গে, ও সব পার্টিসিপেন্টস জো হামারে ইয়ে ভেঞ্চার মে আ রহা হ্যায় উসকে সাথ ইন্টারঅ্যাক্ট করেঙ্গে। ক্যা করনা হ্যায় আগে বাড়নে কে লিয়ে, উনকো ক্যা সিখনা হ্যায়, ক্যাসে দেখনা হ্যায়, ক্যাসে খুদকো কারেক্ট করনা হ্যায়, ইয়ে হর টাইম পার্টিসিপেন্টস দে নেভার গেট দিস চান্স। So we are very happy to have Mr. Dilip Dutta from Mumbai on this venture, on this evening. Thank you, Dutta ji. Before going to interact with the participants, Dutta ji, main aapko ye aapke paas ye janna chahti hu ki itna saal jo aap Dilli, Mumbai mein hai and you are making so many musicians and you are a good composer, excellent legend over there, iska raaz kya hai? Raaz kya hai? Main concentrate tha, jo mera aim tha, jo mera focus music ke upar tha, ke main usi mein hi sochta bhi usi mein hu, sota bhi usi mein hu, मेरे खाता भी उसी में हूँ, मुझे हर समय म्यूजिक से ही लगाव है। और है कि किसी भी इंसान को अगर कुछ करना आगे बढ़ना है तो उसको वो जैसे बताया था ना चिड़िया की आँख, तो उस आँख की तरफ ही ध्यान रखना चाहिए। म्यूजिक ही आँख है और जब म्यूजिक में हमको आगे बढ़ना है दूसरा कोई हमें नजर नहीं आना चाहिए, वही राज है। और साथ करते रहे हैं आप लोग, इससे बड़ी और क्या बात है। सुना है आप लोगों ने जो हमारे साथ इस वेंचर में है, जो आप देख रहे हैं ये प्रोग्राम, आप सुना है दत्ता जी ने बोला एक जगह में आपको जाने के लिए, पहुंचने के लिए
एक दौर पहुंचने के लिए आपको ऐसा आप जैसा उसको देखना है। हम लोग सीखे हैं, मेरा हमारे साथ जितना सारे पार्टिसिपेंट्स है वो भी आज सीखेंगे, देखेंगे 1% कैसे सिंस 1973 टिल डेट ही इज अ लीजेंड, ही हिमसेल्फ इज एन इंस्टीट्यूशन इन मुंबई, दैट इज दिलीप म्यूजिक सर्कल एंड खुद दत्ता जी हमारे साथ है। दत्ता जी हम लोग जाएंगे, हमारे साथ बहुत सारे पार्टिसिपेंट्स है जो हमारे साथ ऐसे वेंचर में आया है, बहुत अच्छे तरीके से खुद का पार्टिसिपेशन निभा रहा है, खुद का प्रेजेंटेशन कर रहा है। तो हम लोग चाहते हैं कि ये जो नविश है आप जैसा पर्सनालिटी से वो लोग कुछ सीखे, आपके साथ कुछ बातचीत किए, कुछ आशीष मिले उन लोगों को, तो हम ऐसे जा सकते क्या? जी हाँ जी हाँ, बहुत अच्छी बात है। और हमारा एम वही है कि जो बच्चे जहाँ भी हैं वो संगीत से प्यार करते हैं, संगीत की साधना कर रहे हैं और उनको पथ नहीं मिल रहा है, राइट डायरेक्शन मिल रहा है, बड़ी अच्छी बात, बच्चों को शिक्षा या कोई ज्ञान दे सकें, इससे बड़ी और क्या बात है, ये तो बहुत अच्छी बात है। हम जरूर चाहेंगे कि बच्चे जो है उसी में रहे कुछ करने की, तो वो से मिले, बहुत अच्छी बात है। राखी आप उनको जो भी है एक एक करके मुझे उनको इंट्रोड्यूस करवाइए और जो क्वारीज उनकी है जो वो पूछना चाहते हैं वो भी हम बताएंगे उनको। थैंक यू। तो आप देख रहे हैं ये दिलीप म्यूजिक सर्कल मुंबई एंड ओपिनियन टाइम्स এর যৌথ প্রয়াসে ইন্ডিয়াস ডিজিটাল ওয়াক অফ ফেম সিজন ওয়ান এর অনুষ্ঠান, যেখানে আজকে আপনারা সুযোগ পাচ্ছেন, আমাদের শিল্পীরা সুযোগ পাচ্ছেন এরম একজন মানুষের সান্নিধ্যে আসার। আমরা প্রথমেই চলে যাব আমাদের সঙ্গে যে শিল্পী বন্ধু আছেন অর্কদীপ আচার্য শিলিগুড়ি থেকে, আমরা একটু জানবো অর্কদীপ তুমি স্যারের কাছ থেকে কি জানতে চাও, কি গাইডেন্স পেতে চাও। অর্কদীপ आपके लिए एक क्वेश्चन सर को आप पूछना चाहते हो तो आप पूछ सकते, ही इज हियर, ही विल गिव द डायरेक्शन एंड द फोकस हाउ यू कैन इम्प्रूव योर सेल्फ। सो ऑर्कोदीप ना कोई है ना कोई था जिंदगी में तुम्हारे सिवा, तुम तेरा साथ मेरा अमनवा, जब कोई बात बदल आए, जब कोई मुश्किल हो जाए, तुम तेरा साथ मेरा दिलीप जी नमस्ते। मैं अर्कदीप बोल रहा हूँ सिलीगुड़ी से, और मेरा सवाल आपसे यही है कि हिंदी गाना गाने के लिए हम लोग जो बंगाल से बिलोंग करते हैं या फिर अलग अलग हिंदी के अलावा यहाँ पे लोकल लैंग्वेज में बात करते हैं, तो मुझे ये जानना था कि उर्दू लैंग्वेज में कितना दखल होना जरूरी है या फिर प्रोनाउंसिएशन कितना अच्छा बेहतर होना जरूरी है गाना गाने के लिए। देखिए क्या होता, और बहुत अच्छी बात है, मैंने भी गाना सुना, मुझे बहुत अच्छा लगा और आप डिजर्व भी करते हो जिस तरह से आपने गाने गाया, उसमें काफ़ी अच्छी बात है और ये भी अच्छा है। उर्दू का तो सबसे बड़ा दखल है, आज अगर हम डिक्शन सही नहीं गाएंगे, सा को शाह बोलेंगे और रा को रा बोलेंगे, हमसे तुम हमें तुमसे प्यार हो गया, तो गाना का सत्यानाश हो जाएगा। इसके लिए प्यार को प्यार पड़ेगा, साहिल को साहिल ही बोलना पड़ेगा, शाहिल नहीं बोलना पड़ेगा, इसका जिस रखा है वो सक्सेस है। सही बोला आपने। ऐसे जब आप लोग देख रहे कि जब 1% खुद को इस जगह में ले सकते,
कि वो बोल सकते कैसे आगे बढ़ना है, ये जो प्रोनाउंस है उसको करेक्ट करना हर लैंग्वेज में कितना जरूरी होता है वो हम लोग सुने हैं मिस्टर दिलीप दत्ता जी से। बहुत बहुत शुक्रिया आपको অর্কদীপ, তোমাকে অনেক অনেক ভালোবাসা। আমরা চলে যাব, দিলীপ দার সাথে আবার একটু কথা বলে নেব। দিলীপ দা, একটু জানতে চাইব যে এই যে একটা দীর্ঘ সময় ধরে যে আপনি এত মানুষের জন্য এত মানুষের সঙ্গে মানুষকে তৈরি করছেন, সেটা কিভাবে আপনাকে অনুপ্রাণিত করে? আপ ইতনে সারে লোগোকে সাথ কাম করতে হয়, ইতনে সারে কম্পোজ করতে হয়, ইতনে সারে সিঙ্গার কো আজ সিঙ্গার বানায়া, ও আপকো কেসা লাগতা হ্যায়? আপকো কেসা লাগতা হ্যায়? খুদ কো ইস জগহ মে দেখ কে আপকো কেসা লাগতা হ্যায়? ইয়ে এটা এক কি জেসি হ্যায় কি মে জব নয়া নয়া আয়া থা মুম্বাই মে 1970 মে, তো মে ইতনা থা কি उस समय बहुत कम आबादी थी, मुंबई की आबादी भी ज्यादा नहीं थी, बहुत छोटा सा एकदम खार और अंधेरी के अंदर ही पूरा क्या कहते हैं रेसिडेंस लोग रहते थे और उनको 6-7 बजे के बाद अंधेरा हो जाता था। तो उस समय बड़ी तकलीफ होती थी कि हम कहाँ जाएं, किसके पास जाएं, क्योंकि हम तो कुछ बनने के लिए आए थे यहाँ पर मुंबई में। जब मुंबई में आए थे तो फिर हमने एक चीज देखा कि यहाँ आप अगर सही रास्ते पे जाएंगे, सही लोगों से मिलेंगे और म्यूजिक से ही आपको सही में लगाव है तो आप म्यूजिक के बारे में ही सोचेंगे, म्यूजिक के बारे में ही आप साधना करेंगे, उससे रिलेटेड जो भी चीजें हैं उस पर ध्यान देंगे। मुझे इतना अच्छा लगा कि वो सब चीजें जब जैसे जैसे मैं आगे बढ़ता चला गया तो बहुत सारे बच्चे आए, क्योंकि जब मैं नया आया था तो मेरे भी यही अरमान थे और वही सोचता हूँ कि ये जो बच्चे आज आ रहे हैं इनके भी वही अरमान है, ये भी वही चाहते हैं कि मुझे, और मुझे में गाइडेंस बहुत कम मिला था, नहीं क्योंकि बस एकदम उस समय इतनी होशियारी चालाकी और समझदारी नहीं थी बच्चों के अंदर, वो तो सीधे साधे होते थे और वो घर से जब निकलते थे तो इसी तरह से आते थे, उसमें टाइम लगता था। और आज क्या हो गया कि ऑनलाइन बहुत सारी चीज सामने है, आपको क्या चाहिए वो सब आपको मिलेगा, यूट्यूब पे मिलेगा या आप किसी से बात भी कर सकते हैं, गूगल में भी आपको मिलेगा। पर मुझे अच्छा लगता है कि वो जो लोग भटके नहीं, वो लोग जो आप नए आए हैं उनको तो अगर मैं कुछ समझा सकूँ, कुछ बताऊँ, बेटा ऐसे नहीं ऐसे इसको, तो इसके लिए मेरी खुद की थेरेपी भी है, मैं समझाता हूँ सिखाता हूँ और फिर वो लोग लाइन पे आते हैं, अच्छा काम करते हैं। ये मेरा एक क्या बोलेंगे कि शौक या जो कह दीजिए ये है राखी। বহুত খুব বহুত খুব আপকো মেরে তরফ সে বহুত বহুত নমস্কার। আমাদের সঙ্গে যারা রয়েছেন এখন দর্শক শ্রোতা বন্ধু, আপনারা যারা দেখছেন, দেখুন শুধু আপনারা নয় আমি নিজেও ডক্টর রাখি রায় অত্যন্ত সৌভাগ্যবতী নিজেকে মনে করছি। দত্তাজি বললেন যে এটা একটা জার্নি যেখানে একটা কাদার তালের মতো নতুন শিল্পীরা ওনার হাতে আসে, তাদের নিষ্ঠা থাকলে, তাদের অধ্যাবসায় থাকলে তাদেরকে আস্তে আস্তে করে সঠিক রাস্তা দেখান উনি, এটাই ওনার প্রকৃত কাজ। आपको बहुत बहुत धन्यवाद। हम लोग जाते हैं दूसरा एक हमारा सिंगर है उसके साथ, वो आपके साथ कुछ बातचीत करना चाहता है, तो हम लोग रिक्वेस्ट करेंगे দেবপ্রিয়া সাহা फ्रॉम বর্ধমান। দেবপ্রিয়া সাহা, यू कैन इंटरेक्ट विद मिस्टर दिलीप दत्ता फ्रॉम मुंबई। मन मेरा घबराए, ऐ सुगई परदेश पिया तुम चैन हमें नहीं आए, मुड़ा सैया मुझसे बोलना। दिलीप जी मेरा प्रणाम, मैं দেবপ্রিয়া बोल रही हूँ कालना বর্ধমান से। मेरे आपका पास क्वेश्चन है, हम लोग कभी कभी म्यूजिक ट्रैक गन गाता हो
जब हम म्यूजिक, लेकिन म्यूजिक का क्यों सही होता है ना गलत है? इसमें क्या होता है कि आजकल ये ट्रेंड चलने लगा कि जो भी ट्रैक फिल्मों के गानों के होते हैं वो उस पे लोग गा रहे हैं, क्योंकि दूसरा कुछ तो है नहीं। पर आपकी सबसे अच्छी बात क्या होती है कि आपने अगर कहीं किसी गुरु से सीखा हो और उसको आप गा रहे हैं तो वो गाना आपके आएगा, आपके कानों में बैठेगा कि ये ही मेरी आवाज है। न वो जो ट्रैक पे हम गा रहे हैं वो किशोर कुमार की आवाज ही चाहिए तो मैं किशोर कुमार की आवाज मिला के गाऊं, या रफी साहब की आवाज मिला गाऊं, या लता जी की आवाज में गाऊं, तो क्या होता है कि आप तो भ्रम में रहोगे। आगे आपका क्या है कि आगे बढ़ने की इच्छा नहीं होगी, बस उसी से मन आपका भर जाए, आपने गा दिया हो गया ट्रैक पे। अगर आपको आगे आना है, जो हमने अभी ओपिनियन टाइम्स और दिलीप म्यूजिक सर्किल का ये जो हमने ये जर्नी स्टार्ट की है, इसमें हम उसी बच्चे को चेक कर रहे हैं कि किसकी सही में अच्छी आवाज और किसकी अच्छी है, अच्छी लाल में है, और उसने सीखा है वो, जब हम उसको तो नेचुरली हमें हम उसको कोई ट्यून बताते हैं तो उसको ग्रेप्स कर सके, ये सारी चीज के पास ही आपको मिलेगी। रही बात है ट्रैक पे, तो ट्रैक का अब जब कुछ नहीं है तो ट्रैक में ही आप लोग आनंद लीजिए, और क्या कह सकते हैं, इसमें तो हम ज्यादा कुछ कह नहीं सकते। ভীষণ ভালো লাগলো দর্শক শ্রোতা বন্ধুদের বলি, আপনারা যারা শুনছেন এই অনুষ্ঠান তারা দেখুন যে আজকে যারা দিলীপ মিউজিক সার্কেল মুম্বাই এবং ওপিনিয়ন টাইমসের ফার্স্ট অনলাইন ট্যালেন্ট হান্ট একটা অনুষ্ঠান ডিজিটাল ওয়াক অফ ফেমে সিজন ওয়ানে যারা পার্টিসিপেট করছেন তারা দেখুন যে কিভাবে ওপিনিয়ন টাইমস এবং দিলীপ মিউজিক সার্কেল খোদ নিজে একজন লিজেন্ড পার্টিসিপেন্টদেরকে কিভাবে গাইড করে দিচ্ছেন, যে আপনার নিজের কণ্ঠকে যদি বার করে আনতে হয় তাহলে আপনাকে নিজের মতো করে নিজের সত্তা তৈরি করতে হবে। সেটাই আমি এতক্ষণ দেবপ্রিয়ার কোয়েশ্চেন থেকে এবং দত্তাজির বলা থেকে সেটাই বুঝলাম। দেবপ্রিয়া তোমাকে অনেক অনেক ধন্যবাদ। দত্তাজি হাম ইয়ে ও জো কোয়েশ্চেন কি হ্যায় বহুত আচ্ছে কোয়েশ্চেন কি হ্যায় কভি কভি হাম লোক দেখতে হ্যায় কি ইয়ে জো ट्रैक पे और कराओके में परफॉर्मेंस गाते हैं, इसमें क्या होता है उसका जो टोनल क्वालिटी है और उसका जो स्केल है उससे आगे जाते हैं और पीछे जाते हैं वो ट्रैक, तो ये एक म्यूजिशियन का एक सिंगर का गले पे इसके कोई असर हो सकते क्या ऐसे तरीका से गाते हैं तो? हाँ, होता है क्या कि ट्रैक उन्होंने 50 बार जी का किसी गाने का ट्रैक ले लिया, यार ये जेंट्स ने रागा ले लिया, वो क्या कोशिश करता है उसके शब्द को याद करेगा, फिर उसकी ट्यून को याद करेगा और फिर वो ट्रैक चलाएगा, ट्रैक चला के वो सिर्फ गा रहा है, उसके उसका खुद का अपना कोई वजूद उसके अंदर नहीं है, वो सिर्फ गा रहा है बोला। और वो गा के ये वो सेटिस्फाई होता है कि नहीं भी मैंने गा दिया और ट्रैक पे एकदम बिल्कुल लय पे गाया हूँ मैंने और ये मेरा गाना है। पर हम लोग का खुद देश है, हमारा आगे क्या हम चाहते हैं। अभी जैसे देवप्रिया ने वो गाना गाया जो क्लासिक गाना था, मैंने भी सुना हुआ है, हाँ, उसकी आवाज अच्छी, हाँ, उसने गाया भी अच्छा है, पर क्या है कि ये यही अच्छा लगा कि उन्होंने इस टाइप का गाना इस तरह से उनके गुरु ने या जो कट, तो बहुत अच्छी बात है। ट्रैक की ट्रैक में जो गा जाते बच्चे हैं ना तो उन्हें आप सेटिस्फाई करने आते हैं, मैं नहीं समझता हूँ ये सही बोला। আপনারা দেখছেন দিলীপ মিউজিক সার্কেল এবং ওপিনিয়ন টাইমস এর যৌথ প্রয়াসে আজকের এই সন্ধ্যা, যেখানে আমাদের সঙ্গে রয়েছেন সুদূর মুম্বাই থেকে দ্য লিজেন্ড, ওয়ান অ্যান্ড অনলি লিজেন্ড দিলীপ মিউজিক সার্কেলের
দিলীপ দত্তা জি, আমরা শিখে নিচ্ছি, আমরা জেনে নিচ্ছি যে আমাদের চলার পথে কি কি আমাদের আরো শিখতে হবে যাতে আমরা একজন পরিপূর্ণ শিল্পী হয়ে উঠতে পারি। সঙ্গে রয়েছি কম্পারিজন, আমি ডক্টর রাখি রায়। আমরা একটু যাচ্ছি আমাদের পরের পার্টিসিপেন্টের কাছে, কমলা রয় কলকাতা থেকে। কমলা, তুমি যদি কিছু স্যারের সাথে কথা বলতে চাও। नमस्ते दिलीप जी, मेरा नाम कमला राय है, मेरा प्रणाम आपको। मैं कोलकाता से बोल रही हूँ। बहुत ही छोटी उम्र से मैं सिंगिंग सीख रही हूँ। मेरा एक सवाल है आपसे, मैं पेश करना चाहती हूँ अगर आप परमिशन दे तो। मुंबई में अगर मुझे गाना पेश करना है तो इसके लिए मेरी क्या एलिजिबिलिटी है होगी, या फिर मुझे किस तरह से प्रैक्टिस करना चाहिए? अगर आप बोलेंगे तो मुझे बहुत खुशी होगी। नाम क्या? नाम आपका कमल? कमला रॉय। कमला रॉय, ओके ओके। कमला रॉय की आवाज बहुत अच्छी है और उन्होंने सीखा भी है ऐसा लगता है मुझे, और उनको मुंबई में अगर आना है तो हम लोग ये ओपिनियन टाइम्स ही उनको चांस देंगे, ये वो में रखे। उसकी आवाज मुझे अच्छी लगी है, उनको आगे करना होगा, काफी अच्छी प्रैक्टिस करनी होगी, रियाज करना होगा, करनी होगी उनको घर पे, और मन को ये बनाना है कि नहीं मुझे प्लेबैक करना है, मुझे आगे बढ़ना है। अगर आगे आगे जानना है, जानकारी करनी है, तो ये थेरेपी होती है। थेरेपी अगर कलकत्ता में, तो वैसे मैं समझता हूँ बहुत अच्छे अच्छे गुणी लोग हैं वहाँ, तो ऐसा मुंबई में मैं कलकत्ता को संगढ़ मानता हूँ, वहाँ से बहुत लीजेंट्स लोग निकले। तो आप कोशिश करो कि अपने आप को वहाँ पर रह के और उनके पास से वो वॉइस की थेरेपी जो आपने कहा वो और सुंदर हो। उसमें सबसे बड़ी बात जब आओ तो आपको सस्पिशियस हो, आपकी माइक्रोफोन के सामने जाने से पहले दो, अरे मेरा क्या हुआ, ऐसा हुआ, वैसा हुआ, इस तरह की चीजें जब एक अच्छी सिंगर की है तो उसको उसे नहीं आता है। माइक्रोफोन लिया उन्होंने अच्छा और धुन को समझी, प्रैक्टिस किया, रिहर्सल किया, उसके बाद वो सीधे गा के चली जाती है। तो मेरा ये मानना है कि आप इसको वहाँ पर थोड़ा थेरेपी सीखिए, क्योंकि कुछ कुछ जो कमियाँ दूर हो जाएंगी आपके। बहुत खूब दिलीप जी, बहुत खूब। आप लोग जो देख रहे हैं ये प्रोग्राम, आपने सीखा है, मैं भी एक एक बात सीखा है कि एक गाने को आगे बढ़ाने के लिए, पेश करने के लिए खुद का सिर्फ वो सीखना ही जरूरी नहीं होता, उसके साथ उसका जो तरीका है, उसके पेश करने का जो तरीका है, वो भी सीखना एक परफॉर्मर के लिए बहुत जरूरी होता है। लॉन्ग टाइम के लिए आपको जानना है कैसे आगे आगे बढ़ना है, ये सब आपको इधर ही मिल सकते ओपिनियन टाइम्स एंड दिलीप म्यूजिक सर्कलेर এই যে যৌথ প্রয়াস, এখানে আপনারাও আসতে পারেন এবং আপনারাও এরকম গুণী মানুষের সান্নিধ্য পেতে পারেন, যেখানে আপনার ছেলে মেয়ে বা আপনি নিজেকে, নিজের স্বপ্নকে পূরণ করতে পারেন। আমাদের সঙ্গে আজকে রয়েছেন দিলীপ মিউজিক সার্কেলের মিস্টার দিলীপ দত্তা
ফ্রম মুম্বাই, সঙ্গে আমি ডক্টর রাখি রায় ওপিনিয়ন টাইমস এর পক্ষ থেকে। থ্যাংক ইউ কমলা তোমাকে। দিলীপজি, আজ আপকো জব মিলা হ্যায় না, মুঝে লগ রহা হ্যায় কি ইয়ে জো প্রোগ্রাম মে আপকো মিলা হ্যায়, মেরে তরফ সে আপকো ইয়ে জো সিখনে কা মৌকা মিল রহা হ্যায়, মুঝে ভি মুঝে লগ রহা হ্যায় কি মেরে তরফ সে এক দো লাইন আপকো ট্রিবিউট করনা চাহিয়ে কি আপ জো কর রহে হ্যায় সব মিউজিশিয়ানস কে লিয়ে এন্ড সব আগে জো বড় রহা হ্যায় উসকো জিস তরিকা সে আগে স্টেয়ার্স পে আপ রাখ রহে হ্যায় আর পৌঁছ রহে হ্যায় উসকো লেকে লগ রহা হ্যায় মুঝে এক দো লাইন আপকে লিয়ে ইস প্রোগ্রাম মে। আমরা এই বিশ্বের বুকে গড়ব রং মহন, সৃষ্টির মন্ত্রে মোরা করব দিন বদল, আমরা এই বিশ্বের বুকে গড়ব রং মহন, সৃষ্টির নব মন্ত্রে মোরা করব দিন বদল, এসেছি নতুন নতুন প্রাণ শোনাতে নতুন নতুন গান, এসেছি নতুন নতুন প্রাণ শোনাতে নতুন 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 গান, আমরা এই বিশ্বের বুকে গড়ব রং মহ, সৃষ্টির নব মন্ত্রে মোরা করব দিন বদল। ये आपके लिए मेरे तरफ से एक छोटा सा ट्रिब्यूट। थैंक यू। हम आगे जा सकते क्या और दूसरे का क्वेश्चन लेने के लिए? दिलीप जी हमारे साथ आ रहे हैं, शिलीगुड़ी से एक छोटा सा फ्रेंड हमारा मनुष्यिनी सरकार। मनुष्यिनी तुम्हारे सामने सर रोएछेन, जाच्छी मनुष्यिनीर संगे। ঘুঙরু বাঁধ মীরা নাচি রে পগ, ঘুঙরু বাঁধ মীরা নাচি রে, নাচি রে নাচি রে নাচি রে পগ, ঘুঙরু বাঁধ মীরা নাচি রে। মেরা প্রণাম লিজিয়েগা दिलीप जी। खुश रहो बेटा। और मेरा एक क्वेश्चन है कि एक सिंगर होने के लिए मुझे कितना समय तक रिवाज करना पड़ेगा? देखो मनुष्य, अभी आपकी उम्र क्या होगी वैसे, कितने साल की हो गई होगी? उसका उम्र है वो क्लास फोर में पढ़ती है। क्लास फोर में पढ़ती है, बहुत छोटी उम्र है। छोटी उम्र में ये जो अभी इसने गाया है ना, बहुत अच्छा गाया है। और सही, इस गाने से मुझे ऐसा लगता है कि इस बच्ची को और थोड़ा सा कम से कम एक 6-7 साल अच्छी तरह से क्लासिक की विद्या प्राप्त कर ले तो बहुत अच्छा हुआ। और इसमें गाने के साथ साथ ऐसा भी होना चाहिए कि आप सेहतमंद रहें, मींस आप अच्छा खाएं, आप थोड़ा सा वर्जिश करें, जिम करें, खेले कूदें। उससे क्या होता है कि सांस जो है वो बढ़ती है। जब आप गाना गाते हैं ना तो आपको हो सकता है कि रिहर्सल में 4-4, 5-5 घंटे लग जाए, तो वो जो एक स्टेमिना वो आपके अंदर होना चाहिए। तो आप बच्ची हो, इसके लिए मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि ये सारी चीजें आप ध्यान में रखना। गाने को गाने के से आपका गाना होना चाहिए। आप उसमें जो भी गुरु आपके हैं उनको, उनके पास आप जाएं, उनसे उनकी विद्या हासिल करें और उसका प्रैक्टिस आपको घर में करना ही पड़ेगा। उसकी प्रैक्टिस आप घर में करें, फिर गुरुजी को समझाएं, खुद रिकॉर्ड करें, खुद सुने। सबसे बड़ी बात क्या होती है कि आप क्या गा रही हैं, आपने सुना दिया नहीं, आप उसको सुने। आप जब उसको सुनेंगे तो उसके अंदर खामियां क्या है, खामियां आपके पता चला गया, डिक्शन सही नहीं चल रहा है, पता चला कि लय में आप नहीं है, क्या एक्सप्रेशन नहीं है, मॉड्यूलेशन नहीं है, तो फिर वो प्रॉब्लम है। कोई भी गाना उसको आपको कुछ कुछ सुनना जरूरी है।
आपके लोग सुनेंगे घर में, वो तो उनको तो सुनना ही है, पर वो ये नहीं बता पाएंगे कि नहीं बेटा तुम ये करो तो ऐसा नहीं, तो ये आपको गुरु ही बताएंगे। और अगर कोई चीज ऐसी आपको लगता है तो आप ओपिनियन टाइम में ये राखी से भी पूछ सकते हैं, राखी भी आपको इसके लिए बारे में आपको बताएंगे। आपको बहुत अच्छी बात है कि एक जगह पर संगीत से जुड़े सारे लोग हैं और वो गुणी है, तो उसमें झिझक या कोई घबराहट कभी मत लाना, करना उठाना कि मुझे ये चीज करना है, आपको मिलेगा और फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, मतलब उस पर पैसा नहीं लगेगा आपका, विद्या तो दाता है। যারা দর্শক শ্রোতা বন্ধু, আপনারা যারা দেখছেন, আপনারা দেখছেন যারা এই ওপিনিয়ন টাইমস এবং দিলীপ মিউজিক সার্কেলের এই যৌথ প্রয়াসে ইন্ডিয়াস ফার্স্ট ডিজিটাল ওয়াক অফ ফেম সিজন ওয়ানে অংশগ্রহণ করেছেন, তাদের যারা রয়েছেন আমাদের সঙ্গে, তারা তো এটা শিখতে পারছেনই, সঙ্গে আপনারা যারা আজকের এই অনুষ্ঠানটি দেখছেন, আমার মনে হয় আপনারাও নিজেকে আরো অনেক শুদ্ধিকরণে নিয়ে যেতে পারছেন। কিভাবে আপনাকে নিজেকে প্রস্তুত করতে হবে একজন সঙ্গীত প্রেমিক হয়ে উঠতে হবে, নিজের মধ্যে ক্ষমতা ধরতে হবে, সেটাই আমাদের দিলীপজি শেখালেন। আপকো ধন্যবাদ বলনে কা উমর মেরা নেহি হ্যায় ইয়ে বলনা চাইয়ে কি হাম লোগ আজ পুরা পুরে তরিকা সে হাম লোগ খুশ নসিব হ্যায় কি আপকো এসে মিল রহা হ্যায়, ইতনা সারা সিঙ্গার্স কো আপকো এসে মিল রহা হ্যায়, আপকা গাইডেন্স মিল রহা হ্যায়, ইসকে লিয়ে মে আপকো ক্যা বোলু, बहुत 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 नमस्कार मेरे तरफ से, आपका ही वेंचर है, हमारा ही वेंचर है, थैंक यू। उसके बाद हम लोग जानना चाहते हैं कि हमारा दूसरा एक पार्टिसिपेंट है प्रियंका मुखर्जी फ्रॉम बीरभूम। दत्ता जी, हम लोग प्रियंका के साथ थोड़ा इंटरेक्ट करेंगे। प्रियंका, जिंदगी मेरी है प्यार का, प्रणाम। मैं रायपुर से बोल रहा हूँ, प्रियंका मुखर्जी। मेरा आपके पास एक सवाल है, मुंबई में कोई सिंगर को एस्टेब्लिश होना है तो क्या क्या करना पड़ता है? क्या क्या करना? फिर से एक बार क्वेश्चन करो। वो आपको दत्ता जी वो पूछ रहे कि कोई एक जगह से मुंबई जाके बॉलीवुड में जाके सिंगर बनना चाहते हैं तो उनको क्या क्या करने चाहिए, करना चाहिए आगे बढ़ने के लिए, ये उसका पूछना है आपसे। अच्छा, देखो प्रियंका, मुंबई में आने के पहले बहुत तैयारी करके आनी पड़ेगी, संगीत की तैयारी, संगीत का ज्ञान, संगीत रियाज, ये बहुत करके आनी पड़ेगी, तभी आप जाके मुंबई में परीक्षा दोगे। मुंबई एक ऐसा शहर है बॉलीवुड, जहां पर इंडिया से ही नहीं, आउट ऑफ इंडिया फॉरेन से भी बहुत सारे बच्चे आते, लंदन से आते हैं, अमेरिका से आते हैं, ऑस्ट्रेलिया से आते हैं। मेरे बहुत सारे स्टूडेंट ऑस्ट्रेलिया में है, लंदन में है, जिनको मैं ऑनलाइन भी सिखाता हूँ, और उन सब बच्चों को जब वो भी कभी कभी करते हैं तो उनको सबसे पहले गाने को खुद जो गा रहा है उन्होंने या जो सीखा है, जब वो खुद खुद अपनी परफॉर्मेंस खुद सुनते हैं, नहीं नहीं मैं बहुत अच्छा, और सही में वो फिर कंपेयर करते हैं, नहीं मैं तो सुनिधि अच्छा गा सकती हूँ, मैं श्रेया घोषाल से अच्छा गा रही हूँ, या श्रेया घोषाल 19 है तो मैं 17 तक तो चलेगा, आपको आना ही चाहिए। और मुंबई में आने के लिए ओपिनियन टाइम्स ही आपको मुंबई भी लेके आएगा, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं, ये बिल्कुल हम सोच के रखा है। हाँ, ये जिस बच्चे के अंदर एक इतनी अच्छी टैलेंट है जिसको राइट नहीं मिल पा रही है, या वो कैसे जाए या क्या जाए या नहीं जाए, ये भी बात है, तो हम उसको गाइड करेंगे, जरूर गाइड करेंगे।
कोशिश करेंगे कि आपको मुंबई में आने के पहले सब तैयार कर दें, और जब आप मुंबई आओ तो पता चले कि हाँ यह आपकी जगह बन गई है। सभी लोग ऐसे ही आते हैं। आपने सुना है कि दत्ता जी ने बोला है आपको इधर से मुंबई जाना इतना आसान ही नहीं है, फिर भी इतना भी दूर नहीं है। आपको टैलेंट को एक लोटस के ऊपर एक बूंद की तरह ड्रॉप कर सकते तो आप भी उधर पहुंच सकते। उसके लिए ओपिनियन डांस आपनादे संगे থাকবে এবং সঙ্গে রয়েছেন দিলীপ দত্তজি নিজে স্বয়ং, যেখানে তোমরা প্রত্যেককে তার মত মানুষের সান্নিধ্য পেতে পারো, জেনে নিতে পারো তোমাকে কিভাবে আগে বাড়িয়ে নিয়ে যেতে পারো। তার জন্য দিলীপ মিউজিক সার্কেল এবং ওপিনিয়ন টাইমস যারা আমাদের সঙ্গে এখনো অবধি এসেছো তাদের সঙ্গে তো আছি, যারা এখনো আসেনি তাদের সঙ্গেও আমরা আছি, যারা এভাবেই নিজেকে তৈরি করার সোপান তৈরি করতে চাও, যারা নিজের স্বপ্ন দেখতে চাও, নিজের অনুশীলনকে জারি রাখো, সেটাই আমাদের দত্তাজি শেখালেন যে কিভাবে অনুশীলনের মাধ্যমে প্রত্যেকটা জিনিসকে যত্ন করে দেখার মাধ্যমে একজন লার্নার একজন পারফর্মার হয়ে উঠতে পারে। আপকো বহুত বহুত শুকরিয়া দত্তাজি। আর এক চিজ মে এক চিজ বলনা চাহতি হু কি আপকে হাতো সে ইতনা সারা লার্নার্স আজ ইতনা সাকসেসফুল সিঙ্গার বাননে কে বাদ ভি কেসে ও লোক আপসে জুড়ে রহতে হয়। এ তো এক আশিস হয়, এ তো এক পরম্পরা হয় না কি জিধর সে হাম লোক বানতে হয় তো ও एक कोई ऐसा कोई एक्सपीरियंस हमारे साथ हमारे बहुत सारे फ्रेंड्स के साथ एक बार आप शेयर करें तो। मैं जो जो टैलेंटेड बच्चा आता है और वो कुछ बनने के लिए आता है, और हम अगर उसको जो शिक्षा या जो बातें बताते हैं वो ऐसा लगता है कि नहीं भाई अगर बच्ची है तो उसको मैं अपने घर में बेटे की जैसे बेटी की जैसे, वो चीज़ें उसको अच्छी लगने लगती हैं तो वो बेफिक्र हो जाती है कि नहीं गुरुजी हमारे जो है पिता तुल्य हैं और उन्होंने मुझे बहुत अच्छा दी है, और वो ये आशा होने लगती है। और वो फिर ये सोचती कि नहीं भाई ये जो गाइडेंस है यहाँ पर ये और कहीं नहीं मिल सकती है, और हमें यहाँ से ही मिले और मैं खुश हूँ। और जैसा भी कभी दुख होता है या कहीं कोई होती है तो वो लोग शायद गुरु जी मैंने गाना गाया, वो 2 साल के बाद हो 10 साल के बाद हो आज भी ऐसा ही है। जिनको मैंने ब्रेक दिया, जो बिहार से कुछ लोग आए, कुछ दिल्ली से आए, कुछ कलकत्ता से आए, बहुत सारा से आए, तो जब वो आज वो लोग उनकी एज हो गई है काफी, फिर भी वो जुड़े हुए हैं हमारे साथ। वो ऐसे जुड़े हुए हैं कि ऐसा लगता है कि हमारी फैमिली है, तो जब वो आते हैं तो हम फैमिली के जैसे ही उनको ट्रीटमेंट देते हैं। ये मेरा पहला कर्तव्य है और मैं इसी तरह से ही रहूंगा, यही मेरा नेचर है। मैं चाहूंगा कि जो वो सीखे उनके जो शिष्य बने वो जो अपने क्या कहते हैं उनके जो स्टूडेंट्स हों अगर कभी सिखाए हैं तो वो भी उसी तरह से जो उन्होंने हमसे सीखा है, यही मेरी शुरू से धारणा रही है। बहुत खूब, आप लोगों ने देखा कितना प्यार से जब इतना बड़ा मशहूर कलाकार, इतना मशहूर कंपोजर, अ गुड ग्रूमर, टैलेंट मेकर ऐसे बोलते हैं, जब दिल से दिल जुड़ते हैं ও ফ্যামিলি জেসা এক বড় বহুত বড় ফ্যামিলি বানতে হয়। আমাদের যারা ওপিনিয়ন টাইমসে আসছেন তাদেরকেও বলি আজ থেকে আপনারাও যারা এসেছেন এবং যারা আসবেন তারা শুধু ওপিনিয়ন টাইমসের ফ্যামিলি মেম্বার নন, আপনারা কিন্তু দিলীপ মিউজিক সার্কেল মুম্বাই এবং ওপিনিয়ন টাইমস সবার ফ্যামিলি মেম্বার। তাই গুরু শিষ্য পরম্পরা এটা শেখা জীবনে অত্যন্ত জরুরি, সেটাই তোমাকে সঠিক পথ দেখাবে। গুরু আপকো সহি সালামত আগে বড়ায়েঙ্গে, উসকে সাথ জুড়না ইয়ে তো ভগবান কা হ্যায়, উসকো আশিস মিলনা ও ভি তো বহুত কম লোগো সে মিলতা হ্যায়, জিনকো মিলতা হ্যায় वो कभी खोना नहीं चाहते। ये हमने आज दिलीप जी से सीखा। आप लोग देख रहे मुंबई से हमारे साथ दिस ऑनलाइन शो में है खुद
दिलीप दत्ता जी हु हैज मेड सिंस 1973 अ गुड कंपोजर गुड टैलेंट हंटर अ गुड म्यूजिशियन एंड अ ग्रूमर दिलीप दत्ता बाय दिलीप म्यूजिक सर्कल फ्रॉम मुंबई. हम लोग जा रहे हैं दूसरा एक पार्टिसिपेंट के साथ. हमारे साथ है कोचबिहार से সন্দীপন চন্দ. সন্দীপন, তোমার জন্য আজকের এই মোমেন্ট কিভাবে তুমি নিয়ে নেবে, তোমার গাইডেন্স তুমি দেখে নাও, বুঝে নাও. জি করতা হ্যায় মোর কে পাও মে পায়লিয়া পহনা দু, তুহকো গাতি কোয়েলিয়া কো फूलों का गहना दू, यही घर अपना बनाने को पंछी करे देखो तिनके जमारे, तिनके जमारे गोरी तेरा गाओ बड़ा प्यारा, मैं तो गया मारा आके यहारे, आके यहारे. नमस्ते दिलीप जी, मैं সন্দীপন চন্দ কোচবিহার ওয়েস্ট বেঙ্গল से बोल रहा हूँ. आपसे मेरा एक प्रश्न है कि हम लोग जो नए सिंगर है, सभी ने किसी ने किशोर जी, किसी ने मुकेश जी, किसी ने लौता जी, आशा जी को गान सुनकर गाना गा के हम लोग बड़ा हुए हैं, तो सभी ने हम लोग इन लोगों का, इन बड़ा आर्टिस्टों का गाना कॉपी करके हम लोग गाते हैं. क्या ऐसे करके इंडस्ट्री में नए सिंगर कॉपी करके एस्टेब्लिश हो सकता है क्या? स्वप्निल, जो शुरू से ही, आज से नहीं, बहुत पहले से मुकेश जी भी जो थे वो उसकी नकल करके आए, तो उसी तरह से क्या कहते रफी साहब, उसी तरह से लता जी भी उनकी पहले नकल करती थी. ये आपको अंदर की बात बता रहा हूँ. उनका जो गाना था उस समय, जो ये फिल्में बनती थी ब्लैक एंड की और गाने वाली, तो उस समय पाकिस्तान हिंदुस्तानी था, पर जब फिल्में बनती थी तो जहाँ को प्रेफर मिलता था, और इंडिया में क्या कहते फिर लता जी, इस तरह से बहुत सारे गाने आप पुराने अगर देखेंगे तो उनकी उन्होंने कॉपी की हुई है, नोशन वॉइस है उसके अंदर, बाद भी अपनी वॉइस. उसी तरह सोनू निगम भी, कुमार सानू भी है, और उस तरह से बहुत सारे, किसी का नाम नहीं ले रहा हूँ, है ना, शब्बीर कुमार भी, आपको पता देवाशीष गुप्ता वही आया हुआ था. तो वही कहना, उस रफी साहब के नफी सालम करके एक आया लड़का, उसके बाद फिर जरी वाला के यहाँ पर कुमार आया है इस शो करके, और रफी से कॉपी. और होता है कैसे समय निकलता है, तो और डेस्टिनी भी बहुत होती है आपकी, जो डेस्टिनी आपने अपनी तैयारी की है और आप बहुत अच्छा गा रहे हो और सही में आपके लोग आपको बुला रहे हैं, आपको स्टेज शो मिल रहा है, और वो मिलते मिलते आपके अंदर एक चाहत होती है कि नहीं भी चलो मुंबई चलेंगे. मुंबई में आपने बड़े बड़े लोगों से बात की, वैसे ही सोनू निगम को भी पकड़ के टी सीरीज ने बहुत सारे वर्सन गवा दिए, आप रफी साहब के गाने सब बहुत सारे सोनू निगम ने गाए हैं, मोहम्मद अजीज ने गाए हैं, ये सब रफी साहब की नकल करके ही आए हैं. पर मेरा एक कहना है कि दूसरा एक कहना और भी है कि आप आए तो इनसे हो, पर अगर आपने घर में कुछ सीखा नहीं होगा तो आप चले भी जाओगे जल्दी, जैसे आओगे वैसे आपको इंडस्ट्री से बाहर भी होना पड़ेगा. बेहतर है कि आप अच्छी तरह से तैयारी करिए, चीज को समझिए, और फिर आप इस इसमें आगे बढ़िए. सोनू निगम है कि उन्होंने बहुत मेहनत की है, वो क्लासिकल की नॉलेज है,
और एक एक चीज वो जो रफी साहब ने गाई बारीकी उन्होंने पकड़ा। तो मेरा ये कहने का मतलब है कि ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, जो लोग भी अच्छा गाते हैं और उनकी एक टिपिकल अलग वॉइस होती है, जैसे सुरेश वाडेकर की वॉइस अलग, शैलेंद्र सिंह की वॉइस, जगजीत सिंह की वॉइस अलग, क्या कहते चंचल की वॉइस अलग, तो ये सब हाँ। सुरेश वाडे की वॉइस अलग, हाँ। उदित नारायण अलग, ये और कैलाश खेर की वॉइस अलग, ये लोग आए हैं। मैं ये चाहूंगा कि आप, अभी तो बहुत कम समय है, जितना मैंने आपको अभी जितना हो सकता था मैं चाहूंगा कि इसमें आप समझ जाएं इस चीज को। बहुत खूब। पार्टिसिपेंट्स हु आर वाचिंग दिस शो, इट्स वेरी ट्रू दैट यू हैव टू मेक योर ओन आइडेंटिटी। यू कैन लिसन एवरीबॉडीज म्यूजिक but you have to follow your heart, you have to make your own identity to create your imprint on this industry, otherwise your comings will be for a short moment and you have to move it away from the system. So this is, we have learned from Mr. Dilip Datta. Amra jabo er pore amader shonge ashben, Mumbai thekei achen Sharmishtha Mukherjee, apnar sathe kichukkhon. হায় গো দেখায় কথা যায় ডুবে যায় যায় গো সুর হারালে ও শ্রধারে হায় গো দেখায় কথা যায় ডুবে যায় যায় গো। মুখার্জি রো প্রণাম প্রণাম। এক কোয়েশ্চেন থা, জো ক্লাসিক্যাল মিউজিক হ্যা ইয়ে বলিউড মুম্বাই ইন্ডাস্ট্রি মে বলিউড মে কিতনা সাবিত होना जरूरी है। पहले तो क्वेश्चन आपका ऐसा, ये तो जड़ है, यही तो बेस है, जिसको बेस नहीं मालूम हो तो बड़ा मुश्किल है। आपने जो बंगला अभी रवि संगीत गाया, आपकी मैंने आवाज सुनी है, इससे पहले मैंने आपको लाइव भी सुना है, मुझे अच्छा लगा और बहुत ही शांति से आपने गाया, जैसे गाना चाहिए, आपको कोई तकलीफ नहीं हुई। इसका मतलब कि आपने क्लासिकल की थोड़ी बहुत नॉलेज है, और रवि संगीत जितने भी है सब बेस्ड ऑन क्लासिकल रागों के ऊपर है। वो कोई भी एक जो है वो वेस्टर्नाइज नहीं है, होगा भी तो मैंने सुना नहीं होगा, पर मैं ये जानता हूँ कि जितने भी गाने हैं वो सारे के सारे कल में है। और हाँ, क्लासिकल का एक तरीका अलग है। अब क्लासिकल में क्लासिकल सिंगर बनना चाहते हैं तो उनको फिर लाइट में तकलीफ हो जाती है, वो लाइट का होता है जो 3 मिनट 3.5 मिनट के अंदर आप गा के सुना देते हो, वो क्लासिकल सिंगर बनना है उसके लिए लग सकता है। आप छोटा ख्याल बंदिश उसमें घंटा लग जाएगा आपको काम करते करते, पर अगर आपने रविंद्र से गा रहे हैं या आधुनिक गा रहे हैं तो उसमें क्या आपकी आवाज क्लासिक मेलो होना बोल रही है, सॉफ्ट गाना बोल रही है आपको है। आप जैसे इसमें रविंद्र संगीत में अगर वो जबड़े की तान और इसकी तान उसकी तान लगा दें तो उसे बिगड़ जाएगा। तो क्लासिक बिल्कुल आप सीखिए सीखिए और सीखिए उसको एकदम सॉफ्ट में, तो वो फिर आधुनिक गान हो सकता है, गाना हो सकता है, आजकल का जो गाना हो सकता है। দর্শক শ্রোতা বন্ধু, আপনারা দেখছেন দিলীপ মিউজিক সার্কেল এবং ওপিনিয়ন টাইমসের যৌথ উদ্যোগে ইন্ডিয়াস ফার্স্ট ডিজিটাল ওয়াক অফ
ফেম সিজন ওয়ান এর অনুষ্ঠানের মাঝখানে দিলীপ দত্তাজি মুম্বাই থেকে রয়েছেন আমাদের সঙ্গে আজকে। তিনি সমস্ত পার্টিসিপেন্টদেরকে তাদের যা যা জানার ইচ্ছা ওনার থেকে সেগুলো জানাচ্ছেন, কিন্তু সময় খুব শর্ট, একবারে তো সবকিছু শেখা যায় না। আমরা অনুষ্ঠানের অনেকটাই শেষে চলে এসেছি, আমরা যাব আমাদের পরের শিল্পী বন্ধু তার প্রশ্নের সাথে। কলকাতা থেকে শ্রেয়সী সেন, তিনি একজন ডক্টর তৈরি হচ্ছেন। हसी रात हो ना हो शायद फिर से जन्म में मुलाकात हो ना हो लग जा गले। दिलीप जी प्रणाम, मेरा नाम सुशन है और मैं कोलकाता से बोल रही हूँ। मेरा आपके लिए एक प्रश्न है। प्रश्न ये है कि जब कोई नया कलाकार मंच पे जाता है परफॉर्म करने के लिए, तब उसको कौन कौन चीजें अपने दिमाग में रखनी होती? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, नया कलाकार पूछना है विशेष जाता है और या तो उसको सबसे बड़ी बात होती है कि भाई आपके आमने सामने जितने भी हजारों आदमी खड़े हैं ना, वो सबको सबसे पहली बात तो आप समझिए कि ये सब ऐसे ही है, जबकि वो लोग संगीत प्रेमी होते हैं, संगीत के ज्ञानी भी, तो जो हदस होती है ना, जो एक डर होता है, सबसे पहले वो डर को निकाल लेगा। नहीं, मैं हूँ, मेरे आगे मैं जो गाऊंगी बस यही, जिस आर्टिस्ट के दिमाग गया ना वो आ जाएगा। तो पहला तो डर निकाल दो, दूसरा गाने की इतनी अच्छी तैयारी, खुद पे अंदर से क्वेश्चन करो कि भाई अगर मैंने कोई शब्द गलत गा दिया या मैं बेतुकी या सो गई, तो मैं हो सकता है वहां गा ही ना पाऊं और मेरी बेइज्जती हो जाए। तो ये सोचो कि अगर पार मुझे जाना है, गाना है, तो वो आपका डर भी दूर हो जाएगा, यहां से गा के चली जाओगी। और जिस समय आपने ये सोच दिया कि आपको डर जा रहा है, पीछे से जा रहे भाई जाओ, तुम्हारा नाम आ गया है, चलो ऊपर स्टे और डर रहे, तो नर्वस है, आप गा ही नहीं पाओगे, आपके अंदर से आवाज ही नहीं निकलेगी। तो डर को पहले निकालो और खूब प्रैक्टिस चाहिए उस गाने की, 10 बार सुनो, उसको रिकॉर्ड करो, खुद से अपने घर वालों से पूछो, फिर देखो ऐसा कुछ भी नहीं अच्छा हो जाता था। दिलीप जी, आपको आज जब इतना टाइम के लिए मिला, बहुत कुछ जानने का मन में आ रहा है, लेकिन टाइम इतना शॉर्ट जा रहा है, आप भी इतना बिजी रहते हैं तो आगे नहीं बढ़ सकते ज्यादा, फिर आपको मिलेंगे। तो हम लोग जा रहे हैं हमारा दूसरा एक सिंगर के साथ, जिसका नाम है वियांका धर, शी इज ऑल्सो फ्रॉम शिलीगुड़ी। वियांका धर, मैली चादर ओढ़ के कैसे द्वार तुम्हारे आऊं, हे पावन परमेश्वर मेरे मन ही मन शर्माऊं। दिलीप सर को मेरा प्रणाम, मैं वियांका धर हूँ सिलीगुड़ी से। सर मेरा एक क्वेश्चन है आपसे, एक सिंगर को मुंबई में इस्टैब्लिश होने के लिए क्लासिकल संगीत के साथ वेस्टर्न म्यूजिक सीखना कितना जरूरी है? देखो अभी जो गाना गाया आपने हरि ओम शरण जी का, बहुत खूबसूरत गाना है, और वो गाना जिसका टेस्ट इतना अच्छा, जानते हो जिसका गाना जो चूज करना होता है, तो वो ही ईमानदार और अच्छा हो सकता है, मैं समझता हूँ इसका टेस्ट इतना अच्छा हो। और मुंबई में जो क्लासिकल और वेस्टर्न विद्या है, अगर आप थोड़ा बहुत वेस्टर्न जानेंगे तो कोई बात नहीं, वो अच्छी बात है, पर अगर आप क्लासिकल जानते हैं ना, दुनिया के किसी भी जगह चले जाइए, किसी भी जगह चले जाइए, क्योंकि अगर आपको वो गजल देगा तो उसमें क्लासिकली लगता है, अगर भजन देगा क्लासिकली लगता है,
अगर वो गीत देगा तो उसमें क्लासिकल ही लगता है, अगर रोमांटिक गाना गाना भी है तो भी आपको वो जो म्यूजिक जब समझाएगा कि नहीं आपको ऐसे ऐसे गाना है कोई बात नहीं, पर सीखा तो पुंछल ने भी, जो पुंछल गाती है ना हमारे यहाँ पर प्लेबैक सिंगर है, उसने भी वही उसी तरह से क्लासिकल सीखा, नेहा कक्कड़ ने भी क्लासिकल सीखा है, पर उन्होंने अपनी वो स्टाइल बनाई हुई है इसलिए वो फेमस है, दीदी का भी वही है, पर उन्होंने क्लासिकल है ही है, और जाके आप कहीं भी आपको मिलेगी। उनको ना जो कलकत्ता की लड़की है जिसने अभी सोनी का ये उसको दो बार बुलाया गया था, और वो अलका के गाने सुन सुन के और उसी के लिए बहुत फेमस थी, पर आपने गाना सुना उसका, एक एक गाना उसका जो है जिस तरह से उसने गाया उसमें तारीफ कर रहा हूं मैं, तो आपको क्या है कि ऐसा कुछ नहीं है कि आपको वेस्टर्न भी जानना जरूरी है, अगर आप हमारे साथ मैंने एक गाना रिकॉर्ड किया था बीच में अभी 4-5 महीने पहले लॉकडाउन के पहले, जावेद अली और वो कलकत्ता की लड़की थी अर्पिता नाथ करके, पर उसका गाना नहीं हो पाया, जावेद के साथ लंदन की एक लड़की आई, लड़की नहीं है वो काफी एजेड मैडम है, उनका नाम है मिठू अहमद, वो उसकी आवाज बड़ी प्यारी और वो आई तो उसने लंदन से ही मुझे फोन करके और मुझे कहा कि दादा मैं मेरी उम्र है 60 इयर्स 63 इयर्स की वो लेडी, पर क्या उसका स्वभाव इतना अच्छा, मुझे दादा बोली, और जब उसने आई बहुत संपन्न परिवार से थी, पर उसकी बात में आवाज में, और तो मैंने कहा कि नहीं ठीक है मैं जावेद के साथ तुम्हारा एक डुएट गाना करूंगा, जावेद ने भी सुना और जब वो गाना हुआ तो जावेद ने कहा सर ऐसा है कि जिस तरह कंपोज किया उसको वैसे ही रहने देते हैं, मैं वेस्टर्न करने की कोशिश करूंगा तो भी ये अच्छा नहीं हुआ, परीक्षा करो वो भी ले एक टेक, हमने वो टेक हमने दूसरा भी लिया, लास्ट में फाइनल ये हुआ कि नहीं नहीं ये गाना है इसका मजा आएगा, आजकल जो गाते हैं लोग थोड़ा सा है उसमें अभी पैटर्न बन गया है, आप अगर वो भी आप जानते हैं तो सोने में सुहागा तो इससे बड़ी अच्छी है और क्या बात, तो बहुत अच्छी बात, बहुत ही अच्छा है। मैं आपको क्या बोलूं दादा, आपको ऐसे जितना जिस तरीका से आपने पूरा आहिस्ता आहिस्ता सबके साथ इंटरेक्ट किया है, सबको ऐसे दिशा दिखाए कि कैसे क्या करना है किस तरीका से करना है, मुझे लग रहा है कि ये दोबारा मिलने का चांस सबको लेना चाहिए, सबको आना चाहिए इस टाइप का ऑनलाइन शो में, वेयर दिलीप म्यूजिक सर्कल मुंबई एंड ओपिनियन टाइम्स एक साथ ऐसे प्रोग्राम कर रहे हैं। हाँ बोलिए दादा, मैं क्या बोल रहा हूँ कि हमारा जो मकसद क्या है, हमारा मेन मकसद है हम उन सब बच्चों को जो सही में वो मैड है, वो पागल है कि कहते क्यूरियोसिटी है कि मैं कैसे मुंबई पहुंचूं, है ना, तो आप मुंबई पहुंच जाएंगे, जब रानू मंडल मुंबई पहुंच सकती है तो आपको पहुंचाने में क्या है भाई, आप ही पहुंचेंगे, पर ये ओपिनियन टाइम्स जो है ना ये आपको जरूर चाहेगा 100%। मैं सारी बातें छोड़िए आज की बात करता हूं, जो ओपिनियन टाइम्स के जो मालिक हैं डे है उनके ग्रुप में जो ये 4-5 लोग हैं, राखी दत्ता अनुपम और स्वागतो और ये सारे लोग, उनको किस तरह से ना खाने की फिक्र ना घर जाने की फिक्र, मैं खुद जो मैं चाहता था वो आप लोगों ने कर दिखाया है ऐसे बुरे वक्त पे, और जिस तरह से ये चीजें सामने आ रही है ना, मैं सुबीर को आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ, अभिनंदन करना चाहता हूँ कि आप उन बच्चों को निकालिए जिनको वो लगे कि यही एक जगह है, यही एक आसरा है, हमको कुछ हम कर पाएंगे,
मैं तो चाहता हूँ कि कुछ अच्छे बच्चे आए, कुछ बच्चे जो नहीं आ पा रहे हैं उनको सीखना चाहिए, उनको तालीम अपने घर पे ही तालीम लो, जहाँ नहीं आता है तो फ्री ऑफ कॉस्ट हम भी तालीम देंगे, ऐसा कुछ नहीं है। बट आप गाना अच्छा गाओ, अच्छा गाओगे तो आपके एरिया में, आपके प्रोविंस में, आपके इंडिया में, आपके अब्रॉड में आपका नाम हुआ। बहुत सारी बातें आपके साथ बातें करने के बाद लग रहा है कि ये हमारा, ये पूरा फैमिली का फर्ज बनता है। आप जो लर्नर अब सीख रहे उसको कैसे आगे बढ़ाने के लिए हम हाथ जोड़ जोड़ के काम करेंगे, कैसे उनको गाइड करेंगे। मुझे ये उम्मीद है कि आपके आशीष हमारे साथ होगा, हर टाइम है ही और रहेगा भी, वो तो हम लोग बहुत आगे बढ़ने का कोशिश करेंगे। एंड वी आर फीलिंग वेरी हैप्पी दैट फ्रॉम मुंबई मिस्टर दिलीप दत्त ऑफ दिलीप म्यूजिक सर्कल, ही वॉज विथ अस, ही विल बी विथ अस, एंड वी आर वेरी हैप्पी टू हैव हिम फ्रॉम मुंबई। एंड दादा आपको बहुत बहुत नमस्कार मेरे तरफ से, सबके तरफ से। आप तो हमारा अम्ब्रेला है, ऐसे हमारे साथ सब हर टाइम जुड़े रहते हैं। आप हमें दिशा दिखाइए, दिखाइए कैसे हमें सीखना है, कैसे सिखाना है, ये उम्मीद रख के सबको। দর্শক শ্রোতা বন্ধু, আপনারা যারা দেখছিলেন ওপিনিয়ন টাইমস এবং দিলীপ মিউজিক সার্কেলের এই যৌথ নিবেদনে ইন্ডিয়াস ফার্স্ট ডিজিটাল ওয়াক অফ ট্যালেন্ট হান্ট সিজন ওয়ানের অনুষ্ঠান এবং এই ইন্টারাকশন, আমার মনে হয় আপনারা অনেকেই তার থেকে অনেক কিছু শিখলেন। আমি তো ব্যক্তিগতভাবে শিখলামই। আমাদের সবার পক্ষ থেকে মিস্টার দিলীপ দত্তা স্যারকে অনেক অনেক শুভকামনা, অনেক অনেক নমস্কার। সঙ্গে ওপিনিয়ন টাইমস এর পক্ষ থেকে ছিলাম আমি ডক্টর রাখি রায়। নমস্কার দাদা, আপনাকেও থ্যাংক ইউ, থ্যাংক ইউ, থ্যাংক ইউ। ইন্ডিয়াস ডিজিটাল ওয়াক অফ ফেম, where you can be a star. First time ever. Dilip Music Circle Mumbai and Opinion Times bring you an opportunity to showcase your talents to the world. Welcoming everybody from the different parts of world. Singing, poem recitation and classical dance. So, what are you waiting for? Be a part of India's Digital Walk of Fame Season 1. Registrations open now. Visit www.opiniontimes.in. Call 80174-02539 98300-85079 98361-09391.